वेलकम बैक टू गाइस, मैं फिर से पर्सनल ब्लॉग। तो भाई अपन आ चुके थे, पता नहीं कहाँ गए थे भाई। ये ना ट्रेन के ड्राइवर का ना बहुत जुगाड़ का फोन आ रहा है भाई। ये ना अपनी जुगाड़ से बहुत बात कर रहा है टाइम टेबल से भाई। अब मैं क्या बताऊँ भाई, मैं बहुत परेशान हो चुका हूँ। वक्त ये बता रहा है भाई गुना पहुँचने का 4:30 नहीं थोड़ी 3 बजे का भाई टाइम बता रहा है भाई। और कोई दिक्कत ही नहीं है भाई, अमन धागड़ आपके साथ ही है। और भाई एक बात बता दूँ मैं भाई, मैंने इंदौर में ब्लॉग इसलिए नहीं बनाया क्योंकि भाई मेरा मन नहीं था, इसलिए मैं बना नहीं पाया। और अब मैंने बना लिया, मेरा मन आ गया भाई, क्योंकि अब मैं हुआ टेंशन फ्री। टाटा बाय बाय, खत्म।